काफ़ी लोगों को कमेंट आ रहे हैं कि एरोप्लेन कैसे उड़ा जाए, इस पर एक वीडियो बनाई जाए। तो आज हम आपको बताते हैं एरोप्लेन को सबसे पहले रनवे पे लाया जाए, लाइटिंग प्रॉपर हो और इंजन को स्टार्ट किया जाए। ध्यान रहे लाल बटन न दबाएं, इससे मेन इंजन ऑफ हो जाता है।